रात के 3 बजे अगर आपके फोन पर आपके ही नंबर से कॉल आए तो कभी मत उठाना। एक लड़का रात को सो रहा था। अचानक उसका फोन बजा। स्क्रीन पर लिखा था मी कॉलिंग। वह डर गया क्योंकि उसका फोन तो उसके हाथ में था। जैसे ही उसने कॉल उठाई, दूसरी तरफ से उसकी ही आवाज आई, मत उठाओ, वो तुम्हारे पीछे खड़ा है। लड़के ने धीरे धीरे पीछे मुड़कर देखा, लेकिन वहां कोई नहीं था। तभी फोन में आखिरी आवाज आई, अब वो तुम्हारे सामने है। और अगले दिन उस लड़के का फोन उसके बिस्तर पर मिला, लेकिन वो खुद कभी नहीं मिला।